हाय। धरती का सबसे बड़ा लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई व्हेल नहीं है। फिर वो है कौन? अमेरिका में एक जेंट फंगस है जिसे ह्यूमंगस फंगस कहते हैं। ये लगभग 2300 एकर्स में फैला हुआ है। ये हजारों साल पुराना है और पूरा फॉरेस्ट के नीचे कनेक्टेड है। नेचर के रिकॉर्ड सच में अनबिलीवेबल है। फॉलो इंडियन टेकवेज फॉर मोर अमेजिंग फैक्ट्स, राइट? थैंक यू सो मच।